आपका भी रियलमी का मोबाइल है और उसमें वॉइस कम आती है, मतलब आवाज़ वॉल्यूम कम होती है, तो आप उसे बढ़ा सकते हो। कैसा बढ़ाने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग्स में आना है। देख सकते हो ये रियलमी का डिवाइस है मेरा, तो सिंपल से मैं इसे ओपन करता हूँ। इस तरीके से आपको ओपन करना है। देन ऊपर सर्च बॉक्स में जाके आपको यह क्या सर्च करना है, इस तरीके से एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हो आपको इनेबल का। इस तरीके से इनेबल सर्च करना है आपको, तो इस तरीके से इनेबल का ऑप्शन मिलेगा। तो देख सकते हो एक ऑप्शन मिल रहा है आपको इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का ऑप्शन, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो देख सकते हो ये इस तरीके से आपके इसमें ऑफ होगा। अगर ये ऑन भी होगा तो एक बार आपको ऑफ करके इसे ऑन करना है। और ये ऑप्शन कब इनेबल होता है मैं आपको बताता हूँ। इसको इनेबल अगर आपके इसमें शो नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना होगा, एक बार आपको क्या करना है, अबाउट डिवाइस में जाना है इस तरीके से, और एक ऑप्शन मिलेगा नीचे स्क्रॉल करके वर्जन का, वर्जन पे क्लिक करना है। और इसके बाद आपको बिल्ड नंबर पे 5-6 बार क्लिक करना है। कितने, 5-6 बार। उसके बाद आपके इसमें डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा, फिर आपके इसमें ये ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, एडिशनल सेटिंग्स में जाके एक डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको ये ऑप्शन दिख जाता है, इसे आप इजीली ऑन कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से आने के बाद फिर से आपको सर्च बॉक्स में जा सकते हो। अगर आपको लगता है आपके मोबाइल में सर्च बॉक्स नहीं है, बट रियल में सारे में ये आता है आपको सर्च बॉक्स, पर अगर आपके इसमें नहीं है और ये सर्च बॉक्स, तो आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करके फिर से आपको एडिशनल सेटिंग्स पे चले आना है। और एक ऑप्शन शो होगा, देख सकते हो नीचे के भाग में आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन, तो इस एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करना है। तो आपको इसमें कई ऑप्शन दिए जाते हैं। अब इसमें से आपको कौन सा ऑप्शन करना है, एक ऑप्शन मिलेगा देख सकते हो जनरल विजन, उसके बाद हेयरिंग का। तो हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको क्या करना है, नीचे ऑप्शन मिलेगा आपको चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग, तो आपको ये लेफ्ट और राइट होगा, तो इसको आपको बीच में लाना है, बराबर बीच में ला लेते हो तो आपका ऐसे होगा। उसके बाद आपको मोनो ऑडियो को आप यहाँ से ऑन कर सकते हो, जिससे आपका कंबाइन चैनल व्हेन प्लेइंग वीडियो हो जाएगा इस तरीके से। तो इसको आपको ऑन कर देना है। उसके बाद आपको इसे हटा देना है। उसके बाद आपको आना है अपने साउंड्स एंड वाइब्रेशन ऑप्शन पे, इस तरीके से। अभी आपको क्या करना है, मीडिया पे पूरा क्लिक करके इसको क्या करना है, अप पे क्लिक कर देना है इस तरीके से। देख सकते हो, फिर बैक करके एक बार देखना है कि आपके इसमें ये हो रहा है, तो बस इस तरीके से करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, साउंड मोड पे क्लिक करके रिंगिंग पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है ऊपर और एक ऑप्शन मिलता है, देख सकते हो आपको रियल साउंड टेक्नोलॉजी, इस पे क्लिक करना है। इस तरीके से आपके सामने ऑन होगा। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से आपके इसमें होगा स्मार्ट पे, इस तरीके से क्लिक, तो इसको आपको ऐसे हटा देना है। अगर आप म्यूजिक सुन रहे हो और म्यूजिक का वॉल्यूम ज़्यादा चाहिए तो आप म्यूजिक पे क्लिक कर सकते हो। गेम खेल रहे हो तो गेम पे, या मूवी पे क्लिक करें तो मूवी पे। आपको देखना है किसकी में आपका ज़्यादा साउंड ऊपर बढ़ता है, उस पर क्लिक कर देना है आपको। और आपका जो भी है रियल साउंड एचडी में जाएगा इस तरीके से। उसके बाद आपको रियल एंड हैप्टिक में इसमें इस तरीके से ऑप्शन मिलते हैं, इसका आपको कोई दिक्कत नहीं है। मोर में ऑप्शन में आप क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा वॉल्यूम बटन फंक्शन, इसको आपको क्या करना है, मीडिया वॉल्यूम पे क्लिक करना है। उसके बाद डिफॉल्ट डिवाइस को, इसको तो आप इस तरीके से क्लिक रहने देना है। इसके बाद कोई दिक्कत नहीं है, इस तरीके से कर लेते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने वॉल्यूम को क्या करना है, इस तरीके से बटन को क्लिक करके सारे वॉल्यूम को आपको बढ़ा देना है, इस तरीके से फुल रखना है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल को एक बार पावर ऑफ करना है और फिर पावर ऑन करना है आपका। आप देखेंगे उसके बाद तो वॉल्यूम आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और इसके बाद अगर आपके सॉफ्टवेयर अपडेट है तो सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, क्योंकि उसमें अभी अल्ट्रा साउंड का ऑप्शन आ रहा है, जिससे आपका 300% तक का वॉल्यूम बढ़ जाता है। बट कुछ कुछ डिवाइस में नहीं आता है, जैसे मेरे इस डिवाइस में वो अपडेट नहीं है, क्योंकि ये थोड़ा पुराना डिवाइस है। इस तरीके से अगर आपका कोई नवा डिवाइस होगा तो आपको अल्ट्रा साउंड मोड का ऑप्शन है, आप सर्च कर सकते हो। सर्च करने के बाद उसे ऑन कर देना है इस तरीके से। और अपने स्पीकर को साफ भी करना है, उससे भी वॉल्यूम बढ़ जाती है। इस तरीके से आप अपना वॉल्यूम बढ़ा सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।